अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। आज आपके लिए एक पीला पट्ठा लेके आए हैं जो खूबसूरत बंद जोड़ों में और खुली दुम का परिंदा है। ठीक है, वाइड नोक नदी में है, लोकेशन तरनौल इस्लामाबाद की है, कार्गो आल पाकिस्तान की है। नीचे वक्त की वीडियो चलने फिरने के साथ अटैच कर दिया। बिल्कुल खुली दुम में परिंदा है। इस वक्त इसकी भी टेल पूरी नहीं है, लेकिन आप इसके बंतर देख सकते हैं। जिस मेरे भाई को पसंद आए रब्ता कर सकते हैं। लोकेशन तरनौल इस्लामाबाद की है, कार्गो आल पाकिस्तान है। कॉल और व्हाट्सएप नंबर नोट कर लें 030351754645। लोकेशन तरनौल इस्लामाबाद, कार्गो आल पाकिस्तान।